हेलो फ्रेंड्स, आई एम हेयर डॉक्टर वेद विद्या। तो अब जैसा कि हम जानते हैं कि हमारे एरिया में ठंड जा रही है, देन इन दैट कंडीशन बहुत सारे घरों में मेरे बहुत सारे पेशेंट्स का भी कहना है कि सर्दी खांसी बढ़ गई है। मिडिल ऑफ द नाइट मतलब बीच रात्रि में भी बहुत खांसी होने लगती है। इनफैक्ट बच्चों को, बूढ़ों को, बड़े को भी, सभी को बहुत ही परेशानी झेलनी पड़ रही है इस वजह से। So in that condition you need to take Brinia 200 or 30. If it is acute, नया नया शुरू हुआ है, तो you have to take Brinia 30. And no, if it is chronic, then please take Brinia 200. It is very effective और बीच रात के खांसी में बहुत ही ज़्यादा काम करती है। Thank you.